नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल हेल्थ काउंसलिंग में। और आज हम बात करने वाले हैं दिव्य श्वासारी प्रवाही आयुर्वेदिक कफ सिरप के बारे में, जो कि बहुत ही इफेक्टिव कफ सिरप है। पतंजलि ब्रांड में ये आपको मिलेगी और पतंजलि फार्मेसी से इसे अवेलेबल कराया जाता है। सर्दियों के मौसम में हमें अक्सर सर्दी खांसी जुकाम, गले में खराश, गले में दर्द जैसी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। और जिन लोगों को तो पहले से ही रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स हैं, लाइक ब्रोंकाइटिस है, अस्थमा है, एलर्जी की दिक्कत है, उनकी भी दिक्कतें सर्दी के मौसम में थोड़ी बढ़ जाती हैं, तो वो भी इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं। बात करें एज ग्रुप की, तो किसी भी उम्र का व्यक्ति इसे ले सकता है। बच्चा, बूढ़ा, जवान, सबके लिए ये एकदम सुरक्षित दवाई है। ज़्यादातर जब भी हमें सर्दी खांसी जुकाम जैसी कोई दिक्कत होती है, तो हम एलोपैथिक दवाइयों का सहारा लेते हैं, लेकिन उनके कुछ माइनर साइड इफ़ेक्ट्स रहते हैं, जैसे कि नींद आना। और एलोपैथिक दवाइयाँ हमारे इम्यून सिस्टम को भी कमज़ोर कर देती हैं, तो आप आयुर्वेद का सहारा ले सकते हैं। और ये काफ़ी अच्छी सिरप है। आइए देख लेते हैं इसकी पैकेजिंग की, ये कितने रुपए की आपको मिलेगी। तो ये है 50 रुपए की 250 ml की बॉटल, बहुत ही सस्ती है, कॉस्ट इफ़ेक्टिव है। और इसकी डोजेस की बात करें तो आप इसको लेंगे 10 से 15 ml, यानी कि एक बड़ा चम्मच जिसमें कि 10 से 15 ml आता है, 2 से 3 बार दिन में आपको इसे लेना है। और अब इसकी इंडिकेशंस भी आप देख सकते हैं, जिसमें साफ लिखा है कि ये कॉमन कोल्ड के लिए यूज़ की जाती है। अस्थमा यानी कि सांस की दिक्कत है तब आप इसे ले सकते हैं। और कफ यानी कि गले में खराश या दर्द है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह आपको काढ़े की तरह बनाना है, यानी कि आप अगर 10 से 15 ml ले रहे हैं तो आपको उसमें पानी भी थोड़ी मात्रा में मिलाना है, ताकि ये चाय की तरह बन जाए। इसकी कंपोजिशन पे भी हम नज़र डाल लेते हैं कि इसमें क्या क्या मिलाया गया है। तो इसमें है मुलेठी। तो मुलेठी एक ऐसी हर्ब है जो वायरल और फंगल इन्फेक्शन को ठीक करती है। और इसके साथ इसमें मिली है दालचीनी, जो कि हमें कोल्ड और पेन से रिलीफ दिलाती है। इसके साथ साथ इसमें बहुत सारी नेचुरल हर्ब्स हैं, जिनको कि मैं मार्क करके आपको दिखा दूंगी, जैसे कि सौंठ, काली मिर्च, अमलतास, छोटी पीपल, सफ़ेद बासा, तेजपत्र, बनसफा जैसी नेचुरल हर्ब्स इसमें मौजूद हैं। लेकिन इसके साथ साथ इसमें शुगर भी कुछ मात्रा में मौजूद है। तो जो डायबिटिक पेशेंट हैं उनके लिए मैं ये सिरप सजेस्ट नहीं करूँगी, वो अपने आयुर्वेदिक चिकित्सक से सलाह लेने के बाद ही इसे लें। और रही बात शुगर की, तो इसमें काफ़ी सारी हर्ब्स ऐसी हैं जो लेने में थोड़ी सी तीखी हैं, जैसे कि काली मिर्च हुई, छोटी पीपल, तेजपत्र। तो इनको लेना मुश्किल हो जाता है अगर शुगर ऐड ना हो तो। और एक नॉर्मल व्यक्ति एक दिन में इतनी शुगर कंज्यूम कर सकता है, क्योंकि आप इसे लेंगे 8 से 10 दिन तक, और तब तक आपकी जो बीमारी है वो भी ठीक हो जाएगी। लेकिन जिनको डायबिटीज़ है उनको मैं ये सजेस्ट नहीं करूँगी। और आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप यू आर लाइक इट। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।